वृत्ति प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर ग्रंथ में पेज नंबर तेतीस और 33 ते पेज के ऊपर बीस नंबर का शीर्षक है ऊपर से पांचवी पंक्ति न्याय और वेदांत का प्रत्यक्ष विचार में भेद ठीक है न्याय मत वेदांत मत तो दोनों मतों में दो शास्त्रों में प्रत्यक्ष के बारे में प्रत्यक्ष के विचार में प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष के प्रत्यक्ष ज्ञान के बारे में क्या भेद है UH, क्या अंतर है इस बात को बताना है इस शीर्षक में तो देखिए पंक्ति जहाँ इंद्रियते द्रव्य का प्रत्यक्ष होवे हैं होवे तहां तो न्याय और वेदांत मत में विलक्षणता नहीं ठीक है कहा विलक्षणता है और किसकी जगह विलक्षणता भिन्नता नहीं है दो ही बातों का खुलासा खुलासा तो रहे जहां जिस समय इंद्रिय द्रव्य का इंद्रियों के द्वारा द्रव्य का घटा द्रव्य का प्रत्यक्ष होवे ता तो उस समय उस स्थिति में न्याय और वेदांत मत में विलक्षणता अर्थात भिन्नता नहीं घट का प्रत्यक्ष नेत्र से होता है तो संयोग संबंध से होता है दोनों मत में विलक्षणता नहीं किंतु द्रव्य का इंद्रिय संयोग ही संबंध है चक्षुरादि इंद्रिय का घटादि द्रव्यों के साथ संबंध है कौन सा संयोग क्षणता नहीं किंतु तो द्रव्य का इंद्रिय संयोगी संबंध है और इंद्रिय द्रव्य की जाति का अथवा गुण का प्रत्यक्ष होवे अब द्रव्य का नहीं प्रत्यक्ष करना है द्रव्य में रहने वाली जाति अथवा द्रव्य में रहने वाला गुण जैसे द्रव्य हुआ घट घट में रहने वाली घटत्व जाति का प्रत्यक्ष करना है घट में रहने वाले जो तो रूपादि गुण उनका प्रत्यक्ष करना है तो उस समय भेद है दोनों मत में नहीं एक मत में या क्या है घटत्व जाति का प्रत्यक्ष करना हो तो संबंध क्या लगता है वहां संयुक्त समवाय ठीक है ना क्योंकि चक्षु का संयोग संबंध है घट के साथ और उस घट गट में घटत्व जाति का संबंध उसी प्रकार घट में जो रूपादि गुण है उनका भी जब प्रत्यक्ष करना है तो नैय मत के अनुसार संबंध लगता है संयुक्त समवाय ठीक है ना किंतु वेदांत मत में संयुक्त समवाय संबंध नहीं है फिर कौन है तो कल बताया था शायद कल ही था ना कि जहां समवाय है समवाय की जगह वेदांत मत में क्या माना है तादात तो चक्षु का घट के साथ संयोग और घट का घटत्व जाति के साथ धादात्मिक घट का घट में रहने वाले रूपाधिक गुणों के साथ तादात्म्य संबंध है अतः तो इंद्रिय का घटत्व जाति के साथ संयुक्त तादात्म्य संबंध है वेदांत मत और चक्षु का घट में रहने वाले रूपादि गुणों के साथ संबंध है कौन सा संयुक्त तो भेद हुआ कि नहीं कहा विलक्षणताई द्रव्य में रहने वाली जाति और द्रव्य में रहने वाले गुण उनका प्रत्यक्ष करते समय क्या हुई विलक्षणता न्याय और वेदांत मत में वही दे रहे इंद्रिय और इंद्रियते द्रव्य की जाति का अथवा गुण का प्रत्यक्ष होवे कहा न्याय मत में तो संयुक्त समवाय संबंध है बराबर और वेदांत मत में संयुक्त तादात्म्य संबंध है कौन संबंध संयुक्त कैसे न्याय मत में जिनका संबंध है वेदांत मत में, में संबंध है जा संबंध है, है? है और गुण की जाति के प्रत्यक्ष में और तीसरी और बढ़ रहे आगे अब गुण का नहीं प्रत्यक्ष करना गुण में रहने वाली जाति जैसे गुण हुआ रूप घट का गुण कौन है रूप उसमें रहने वाली रूपत्व जाति उस रूपत्व जाति का प्रत्यक्ष करते समय भी वेदांत मत में और न्याय मत में क्या है विलक्षणता है भिन्नता है क्या भिन्नता है वो बता रहे हैं और गुण की जाति के प्रत्यक्ष में रीति से संयुक्त समवेत समवाय संबंध है बराबर और वेदांत मत में संयुक्त तादात्म्य वादात्म्य संबंध है बराबर देखो भाई न्यायमत में संबंध क्या संयुक्त समवेत किसका किसके साथ? चक्षु का, चक्षु का चक्षु का रूपत्व जाति के साथ गुण में रहने वाली जाति चक्षु का संयोग घट के साथ घट में रूप का समवाय और रूप में रूपत्व का समवाय अतः संबंध बन गया चक्षु संयुक्त घट उसमें समवेत रूप उसमें समवेत रूपत्व समवेत मतलब समवाय संबंध से युक्त तो रूपत्व के साथ संबंध बन गया कौन संयुक्त समवेत संबंध। वेtant मत में वो नहीं है फिर कौन है संयुक्त ने तादात्य वत तादात्य चक्र संयुक्त हुआ घट उस घट में रूप गुण का तादात्य संबंध है आएगी नहीं अतः रूप काय सवा तादात्य वत वाला फिर उस रूप में रूपत्वक क्या है तादात्म्य संबंध है अतः चक्षु का रूपत्व के साथ संबंध बन जाता है क्या संयुक्त तादात्म्य वादात्म्य ठीक आइए आगे और गुण की जाति के प्रत्यक्ष में न्याय रीति से संयुक्त संवेद समवाय संबंध है और वेदांत मत में संयुक्त तादात्म्य वादात्म्य संबंध है लग गया या ही को संयुक्त अभिन्न तादात्म्य कह अभी बता संयुक्त तादात में वो तादात में। इसी का दूसरा नाम क्या संयुक्त अभिन्न तादात में चक्षु संयुक्त रू उसमें अभिन्न हुआ रूप उसमें तादात में रूपत्व का इस प्रकार आगे इंद्रियते उसको घटा रहे इंद्रियते संयुक्त जो घटा अधिक इंद्रिय संयुक्त कौन हुआ संयुक्त मतलब संयुक्त संबंध से युक्त घट इंद्रिय संयुक्त जो घटाधिक तीन में घटाधि में तादात्म्य वत कहिए तादात्म्य से संबंध वाले रूपादिक है अर्धिरा तादात्म्यवत मतलब तादात्म्य से संबंध वाले कौन रूपादिक कहा घट में घट तादात में तादात्म्य से संबंध वाले कौन रूपादिक तीन में तीन में रूपादिक में तादात्म्य में संबंध रूपत्व जाति का है रूप में तादात्म्य पे संबंध है किसका रूपत्व तीन में तादात्म्य संबंध रूपत्व जाति का है लग गया आगे जैसे घटाधिकन में रूपाधिक संबंध से युक्त है तैसे तो में घटाधिकन से अभिन्न भी कहिए तो रूप क्या है घटाधिक से अभिन्न तादात में मतलब क्या अभिन्न है ऐसा भी को व्यवहार होता है क्योंकि तो रूप कभी भी घट को छोड़कर रहता नहीं है बोलो चाहे अभिन्न बोलो दोनों बातें की हुई तैसे घटाधिकन से अभिन्न भी कहिए लग गया अभिन्न का ही तादात्म्य संबंध होवे अभिन्न का ही होता है क्या तादात्म्य संबंध जहां श्रोत्र से शब्द का साक्षात्कार होवे अब और क्या विलक्षणता है न्याय और वेदांत मत ने वो बता रहे तो श्रोत्र इंद्रिय के द्वारा शब्द का प्रत्यक्ष होता है उस समय एक मत के अनुसार श्रोत्र इंद्रिय का शब्द के साथ कौन संबंध क्या है, है? गुण

किसका जल का कार्य किसका पृथ्वी का तो कार्य किसका वायु का उस प्रकार सोत्र इंद्रिय भी कार्य है किसका आकाश का आकाश का कार्य स्रोत्र इंद्रिय है वेदांत मत में एक मत में श्रोत्र इंद्रिय कार्य नहीं है स्रोत्र इंद्रिय आकाश स्वरूप है बराबर किसके मत में एक मत में अतः उनके यहां स्रोत्र इंद्रिय का और शब्द का समवाय संबंध है क्योंकि शब्द आकाश का गुण है ठीक है किंतु वेदांत मत में श्रोत्र इंद्रिय भी उत्पन्न होता है किससे आकाश से। देखिए आगे वेदांत मत में श्रोत्र इंद्रिय आकाश का कार्य याते जैसे चक्षुरादिक में क्रिया हो गया है तैसे स्रोत्र में क्रिया हो के शब्द वाले द्रव्य में श्रोत्र का संयोग हो गए देखो भाई जैसे चक्षुरादिक में क्रिया हो गए चक्षु में क्रिया होती कि नहीं चक्षु गोलक को छोड़कर बाहर घट तक जाता है बराबर उस प्रकार जैसे चक्षुराधिक में क्रिया हो गया है तैसे श्रोत्र में क्रिया हुई कि श्रोत्र इंद्रिय में भी क्या होती है उन्होंने क्या कहा था शब्द विचित्र रंग न्याय से श्रोत्र तक आता है नहीं यही को नहीं कहा था वेदांतवाद में ऐसा नहीं है जैसा चक्षु अपने विषय तक जाता है उस प्रकार श्रोत्र इंद्रिय शब्द तक जाता है बात लगी चलिए तैसे में क्रिया हो शब्द वाले द्रव्य से श्रोत्र का संयोग हो गए जो भी शब्द वाला द्रव्य है जिसमें शब्द उत्पन्न हो रहा है उस द्रव्य के साथ श्रोत्र इंद्रिय का क्या होता है संबंध कौन संबंध संयोग शब्द वाले द्रव्य से श्रोत्र का संयोग होवे ता श्रोत्र संयुक्त द्रव्य में शब्द का तादात्म्य संबंध है श्रोत्र संयुक्त जो भी द्रव्य जैसे मृदंग बज रहा है तो का और मृदुंग का संयोग और मृदुंग में उसके शब्द का में तो अतः के द्वारा शब्द का जब प्रत्यक्ष होगा वेदांत मत के अनुसार तो सं तो संयुक्त बराबर संयुक्त द्रव्य में शब्द का तादात्म्य संबंध है काहे थे वेदांत मत में पंचभूतन का गुण शब्द होने थे नहीं एक मत के अनुसार शब्द केवल आकाश का गुण है और वेदांत मत अनुसार शब्द पांच ही भूतों का गुण है वेदांत मत में पंचभूतन का गुण शब्द होने से भेरियादिकन में भी शब्द है भेरी ढोल तास्या मृदुंग उसमें भी क्या है शब्द है याते श्रोत्र के संयुक्त तादात्म्य संबंध से शब्द का प्रत्यक्ष हो रहे श्रोत्र इंद्रिय के द्वारा शब्द का प्रत्यक्ष होता है वेदांत मत के अनुसार संबंध सांगा संबंध बताओ कौन संबंध संयुक्त न्याय मत के अनुसार श्रोत्र इंद्रिय के द्वारा शब्द का प्रत्यक्ष होता है संबंध श्रोत्र के संयुक्त तादात में संबंध से शब्द का प्रत्यक्ष हो लग गया और शब्दत्व का प्रत्यक्ष हो गए आप शब्द का नहीं करना है प्रत्यक्ष शब्द में रहने वाली जाति शब्दत्व जाति उसका प्रत्यक्ष करना है संबंध लगेगा वेदांत मत के अनुसार कौन संयुक्त दादा, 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 वाला शब्द उस शब्द में तादातम्य शब्दत्व का बराबर न्याय मत के अनुसार शब्दत्व का प्रत्यक्ष करना हो तो समवेद समवाय समवाय देखिए शब्दत्व का प्रत्यक्ष हो था श्रोत्र संयुक्त शोत्र, ता शोत्र का संयुक्त तादात्म्य संबंध है किसका प्रत्यक्ष होते समय प्रत्यक्ष होते समय आगे वेदांत मत में जैसे शब्दत्व जाती है तैसे तारत्व मंदत्व ही जाती वेदांत मत में जैसे क्या शब्दत्व क्या है जाती है कि नहीं शब्द में रहने वाले शब्दत्व जाति नहीं है नहीं है मत में पीछे कहा था तारत्व को क्या बताया था उन्होंने उपाधि वेदांत मत में ऐसा नहीं जाति ही है तारत्व भी वेदांत मत में जैसे शब्दत्व जाति है तैसे तारत्व मंदत्व भी जाति है न्याय मत की न्याय जाति से भिन्न उपाधि नहीं है उन्होंने कहा था जाति से भिन्न जो धर्म है उसको कहा था क्या वैसा नहीं है कौन तारत्व मंदिर यहां पे शब्दत्व जाति का जो सोत्र से संबंध हाँ। है कि नहीं सोत्र इंद्रिय के साथ शब्दत्व जाति का जो संबंध वही संबंध है सोत्र इंद्रिय का किसके साथ तारत्वमندत्व के साथ यहां पे शब्दत्व जाति का जो सोत्र से संबंध है सो ही संबंध तारत्वमندत्व का है बराबर विशेषणता संबंध नहीं और और क्या विलक्षणता है और अभाव का ध्यान अनुपलब्धि प्रमाणते होवे है वेदांत मत में samnigat bhutare घट नहीं है घट का अभाव है घट का अभाव का ध्यान हो रहा है सब लोगों को किन्तु नए के अनुसार चक्षुर के द्वारा घट अभाव का ध्यान हो रहा है अभाव का वेदांत मत में अभाव चक्षु से नहीं हो रहा है अनुपलब्धि नाम का स्वतंत्र प्रमाण है उससे होता है अब यह उस अनुपलब्धि का स्वरूप क्या है कैसा होता है अभाव का ध्यान अनुपलब्धि प्रमाण से वो सब चर्चा आगे छह नंबर के प्रकरण में आएगा ठीक है है, आ है। किसी इंद्रिय अभाव का ध्यान होवे नहीं वेदांत मत में hmm. याते अभाव का इंद्रिय संबंध अपेक्षित नहीं अभाव का इंद्रिय के साथ क्या नहीं संबंध hmm. संबंध ही नहीं याते अभाव का अपेक्षित क्योंकि अभाव के साथ इंद्रिय का संबंध तब बताना पड़ता है जब पुस्तक में थोड़ी है आगे का वाक्य बोलना चाहिए ना हम लोगों को बोलने का आलस क्यों समझ में आता है कि कुछ बात चल रहा है पुनः देखिए घट के साथ चक्षुर इंद्रिय का संबंध इसलिए बताना पड़ता है कि चक्षुर इंद्रिय के द्वारा घट का प्रत्यक्ष होता है क्योंकि जिस विषय का प्रत्यक्ष होता है उस विषय के साथ उस इंद्रिय का संबंध बताना पड़ता है यदि अभाव का ज्ञान इंद्रिय के द्वारा होता तो उस अभाव के साथ इंद्रिय का संबंध बताना पड़ता वेदांत मत में इंद्रिय का अभाव के साथ संबंध बताना इसलिए जरूरी नहीं है क्योंकि अभाव का ध्यान इंद्रिय से होता नहीं है वेदांत मत में फिर अभाव का ज्ञान किससे होता है अनुपलब्धि स्वतंत्र प्रमाण से होता है बात समझ में आ रही है चलिए भाई किसी किसी इंद्रिय अभाव का ज्ञान होवे नहीं याते अभाव का इंद्रिय संबंध अपेक्षित यो न्याय मत और वेदांत मत का प्रत्यक्ष विचार में क्या है ठीक है।, है ना क्या हुआ प्रत्यक्ष चार भेद। है होगा वह बीस नंबर का पूरा हुआ अब आगे इक्कीस नंबर का शीर्षक अंतिम का शीर्षक इस प्रकरण का प्रत्यक्ष प्रमा का उपसंहार ठीक है प्रत्यक्ष प्रमा का क्या करना है अभी उपसंहार मतलब समाप्त आगे देखिए इस रीति से प्रत्यक्ष प्रमा के षड भेद है प्रत्यक्ष प्रमाण के कितने भेद हुए छह छह कौन-कौन श्रोतज त्वाच, चाक्षुष रसान धानज मानस। इस रीति से प्रत्यक्ष प्रमाण के 6 भेद है ताके करण 6 है छह प्रकार के प्रत्यक्ष प्रमाण है उसके करण भी कितने हुए छह कौन-कौन श्रोतज द्वादज नेत्र रसाना धानज मानज इस रीति से इस रीति से प्रत्यक्ष प्रमाण के छठ वेद है ताकि करण छठ या इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण है नेत्राधिक छ इंद्रिय क्या है प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष प्रमाण हो गया ना पूर्ण विराम आगे न्याय मत में छठा प्रत्यक्ष प्रमाण मन है न्याय मत के अनुसार छ नंबर का प्रत्यक्ष प्रमाण कौन मन उसी प्रकार वाचस्पति मिश्र के मत में भी प्रत्यक्ष प्रमाण साहब छठा कौन है मन छठा प्रत्यक्ष प्रमाण मन है पंचपादिका के कर्ता पद्म पादाचार्य के मत में मत के अनुसार अनुसार ही मन को प्रमाण नहीं माने हैं पंचपादिका नहीं पंचपादिका ग्रंथ का नाम है ठीक ब्रह्म है ब्रह्मसूत्र के ऊपर ना भाष्य के ऊपर पांच पहले पाद ब्रह्मसूत्र के उसके ऊपर टीका लिखी है पद्म पादाचार्य ने जो कि जगत गुरु शंकराचार्य महाराज के साक्षात शिष्य है उन्होंने लिखी है पंचपादिका नाम का ग्रंथ ठीक है पांच पादों पर ही लिखा है लिखा था पूरा नहीं वही कथा थी ना उनकी जाने दो इतिहास आता है उनका उन्होंने लिखा था पाँच पात के ऊपर पहले लिखा फिर ऐसा सोचा कि गलत है कि बराबर है गुरु को दिखाना चाहिए अतः पद्म पादाचार्य महाराज गए शंकराचार्य जी महाराज के पास और जो पांच पात पर टीका लिखी है ना वो पढ़कर सुना दी शंकराचार्य जी महाराज ने सुन लिया और आशीर्वाद दे दिया बहुत अच्छा है आगे लिखो फिर आगे पूरा लिखा पूरे ब्रह्मसूत्र के ऊपर फिर उनको जाना था तीर्थ यात्रा के लिए पद्म पदाचार्य जी को घूमने के लिए रखेगा इतना बड़ा ग्रंथ क्योंकि उस समय वो छोटे छोटे पेज तो नहीं थे वो भोजपत्र पर लिखना पड़ता था फिर उन्होंने रखा अपने मामा के घर में और मामा थे पूर्व सर है कि नहीं तो वो गए यात्रा को फोन पद्म जी फिर मामा ने विचार किया इतना बड़ा ग्रंथ लिखा है इसमें क्या लिखा होगा जरा खोल कर तो देखे फिर वो यात्रा जाने के बाद देखा खोलकर उस ग्रंथ को तो सब वेदांत का खंडन तो बड़ा गुस्सा आया मामा को अब क्या करे हमारा खंडन लिखा हो हमारे घर में रख रखा है अब क्या करें केवल ग्रंथ को जला दे तो फिर दिक्कत होगी ठीक नहीं रहेगा वो बोलेंगे देखो कितना दुष्टा था कि फिर उन्होंने क्या किया घर का जो महत्व महत्व का सामान था वो निकाल लिया और घर को आग लगा दी अपने घर को <laughs> जब बाद में वो जर्जी आए करके, दस साल के बाद जो भी कुछ होंगे पूछा मामा जी को हमारा ग्रंथ का है अरे क्या करू बोला रोने रोने लगा हमारा घर जल गया ये जल गया वो जल गया उसमें आपका हमारा तो ग्रंथ भी जल गया मैं क्या करू आप <laughs> क्या करें कुछ कर नहीं सकते फिर चले गए वो गुरु जी के पास पद्म पादाचार्य जी महाराज शंकराचार्य जी के पास और कह दिया कि ऐसा ऐसी बात हो गई फिर शंकराचार्य महाराज बोले ठीक है जो तुमने लिखा था उसमें से पहले पांच तुमने हमको सुनाए वो मेरे याद है मैं बताता हूं लिख लो तो ना लिख लिया शंकराचार्य महाराज ने बताए उन्होंने लिखे फिर बात का आगे का सुनाया नहीं था मतलब इन्होंने पढ़ा नहीं लिखा भी नहीं था ना उस समय फिर बाद में इन्होंने लिखा था अपन वो उसने नहीं, नहीं सुनाया तो कुछ नहीं फिर आगे उस प्रकार लिख नहीं सकता क्योंकि एक बात हो गई तो हो गई है फिर वो वैसे ही रह गया पांच पाद ही पूरी हुई ठीक है ना ऐसी कथा तो वो जो तो का है ना वो मन को इंद्रिय मानते नहीं पंक्ति देवी पंचपादिका के करता पद्म पादाचार्य के मत के अनुसार ही मन को प्रमाण नहीं माने मन प्रमाण नहीं है फिर सुख दुख का ध्यान कैसा होता है तब तो वो कहते सुख दुख तो साक्षी भाष्य है साक्षी उनका क्या करता है प्रकाशन, प्रकाशन करता, करता है बोलेंगे घटपट का प्रकाशन कौन करता है फिर साक्षी तो करता होगा ना चेतन साक्षी है ना जड़ थोड़ी करेगा किंतु घटपट को साक्षी वास्त नहीं कहते और सुख दुख को साक्षी कहते क्यों ध्यान दीजिए साक्षी प्रकाशन करता है किसी भी चीज का किंतु स्वयं जाकर किसी का भी प्रकाशन नहीं करता है वृत्ति के माध्यम से ही करता है चाहे वो घटपट का प्रकाशन हो चाहे सुख दुख का प्रकाशन हो तो जिस वृत्ति के माध्यम से साक्षी वस्तु को प्रकाशित करता है वह वृत्ति यदि किसी प्रमाण से उत्पन्न नहीं होती है तो ऐसी वृत्ति के द्वारा साक्षी ने जिस पदार्थ का प्रकाशन किया उस पदार्थों को बोलते समझ समझना सुख दुख का प्रकाशन सुख दुख का ज्ञान साक्षी भाष्य और जिन पदार्थों को साक्षी वृत्ति के द्वारा प्रकाशित करना है वह वृत्ति यदि किसी प्रमाण से उत्पन्न होती है तब उस पदार्थ को साक्षी नहीं करते लग गया जी प्रमाता भाष्य कर सकते ठीक है अब देखिए सुख दुख तो साक्षीवास्य है या तो सुख दुख का ज्ञान प्रमाण नहीं लग गया ना किसके मत में जो लोग मन, मन को इंद्रिय नहीं, नहीं, नहीं मानते उनके मत में और जो लोग लो मन को इंद्रिय मानते उनके मत में सुख दुख का ज्ञान भी प्रमाण ते सुख दुख का ज्ञान प्रमाण ही आगे चलिए और, और विशिष्ट जीव में प्रमाण के बाद पूर्ण विराम और विशिष्ट जीव में अंतकरण भाग साक्षीभाष्य है पीछे कहा था ना मन के लिए असाधारण विषय है करके कौन कौन सुख दुख विशिष्ट जीव तो बता रहे विशिष्ट जीव में जो अंतकरण भाग है वो तो साक्षी भाष्य है ठीक है और विशिष्ट जीव में अंतकरण भाग साक्षी भाष्य है चेतन भाग स्वयं प्रकाशित है उस विशिष्ट जीव में जो चेतन भाग है वो स्वयं प्रकाशित है याते जीव का ज्ञान भी मानस नहीं इसलिए जो लोग मन को इंद्रिया नहीं मानते उनके मत में जीव का ज्ञान भी, भी मानस नहीं जीव का मानस नहीं मतलब रूप मन से उत्पन्न नहीं होता है क्योंकि मन प्रमाण ही नहीं है जीव का ज्ञान भी मानस नहीं लग इतना आगे ब्रह्म विद्या रूप अपरोक्ष ज्ञान यद्यपि प्रमारूप है ब्रह्म विद्या ब्रह्म ज्ञान ये क्या है प्रमा है अप्रोक्ष है प्रत्यक्ष ज्ञान है बराबर किंतु उसका प्रमाण कौन करण कौन ये प्रश्न है कौन प्रमाण से ब्रह्म ज्ञान प्रत्यक्ष होता है बता रहे है। ब्रह्म विद्या रूप अपि रूप है ताका ब्रह्म विद्या रूप ज्ञान का करण कौन है शब्द प्रमाण से उत्पन्न होता है कौन ब्रह्म ज्ञान तो भी प्रत्यक्ष है तो बोलेंगे शब्द से जो प्रमा उत्पन्न होती है वो तो परोक्ष होती है ऐसा कोई प्रश्न करेगा तो उसका उत्तर है क्या शब्द के द्वारा जो प्रमा उत्पन्न होती है परोक्ष परोक्ष वो सब विचार तृतीय प्रकरण में आएगा ठीक है या इतना ही समझना है कि ब्रह्म ज्ञान शब्द प्रमाण से उत्पन्न होने पर भी अपरोक्ष प्रमा है प्रत्यक्ष प्रमा है ठीक है चलिए तथापि ता ताकाकरण शब्द है या ते मन प्रमाण नहीं लग गया परंतु पंचपादी का अनुसार जो सिद्धांत है तहा भी प्रत्यक्ष प्रमाण के शट भेद है पंचपादिका के अनुसार भी भले मन इंद्रिय नहीं एवं किया किंतु प्रत्यक्ष प्रमा छह प्रकार की है छठी कौन है नहीं, नहीं मन तो मानती है नहीं ना पद्मपादाचार्य जी नहीं अभी अभी बताइए ब्रह्म विद्या रूप अपरोक्ष ज्ञान शाब्दी प्रमाण ये प्रमा, प्रमा है प्रत्यक्ष उनके यहाँ छटी सभी शाब्दी प्रमाण नहीं ब्रह्म विद्या रूप अपरोक्ष ज्ञान ठीक है ना अपास तो ही वो श्रोत्रज त्वाच चाक्षोस रासन ग्रहणज तहा भी प्रत्यक्ष प्रमा के शेड वेद शब्द जन्य ब्रह्म की प्रत्यक्ष प्रमा छठी दे दिया शब्द जन्य शब्द प्रमाण से उत्पन्न ब्रह्म की प्रत्यक्ष प्रमा ब्रह्म का अप्रोक्ष ज्ञान वो क्या है छठी प्रत्यक्ष प्रमाण और आभाव का यद्यपि अनुपलब्धि प्रमाण से उत्पन्न होता है कौन अभाव का ज्ञान तो भी कैसा है प्रत्यक्ष इसका मतलब सब लोग प्रत्यक्ष नहीं मानते कुछ मानते कुछ नहीं मानते किंतु प्रत्यक्ष ऐसा मानेंगे तो प्रत्यक्ष प्रमा के कितने भेद होंगे सात है कि नहीं कौन कौन श्रोत्रज त्वाच चाक्षुष राशन घानज और ब्रह्मज्ञान और अभाव ठीक अभाव का ज्ञान यह वार्ता अनुपलब्धि प्रमाण के निरूपण में कहेंगे या तो प्रत्यक्ष प्रमाण के सप्तभेद संभव है है नहीं संभव है तथा इस ग्रंथ की रीति से अभाव ज्ञान में प्रत्यक्षता नहीं किंतु यह जो ग्रंथ है वृत्ति प्रभाकर इस ग्रंथ की प्रक्रिया के अनुसार अभाव का ज्ञान प्रत्यक्ष नहीं है अतः इस ग्रंथ के अनुसार प्रत्यक्ष प्रमाण के कितने भेद होंगे 6 इस ग्रंथ की रीति से अभाव ध्यान में प्रत्यक्षता नहीं या थे प्रत्यक्ष प्रमाण के शक भेद हैं सप्ता यह संक्षेपते प्रत्यक्ष प्रमाण कहा इस प्रकार संक्षिप्ते थोड़े में प्रत्यक्ष प्रमाण का विचार समाप्त हुआ इसके साथ-साथ ये पहला प्रकरण समाप्त हुआ ठीक इति श्रीमन निश्चल दासा व साधु विरचते वृत्ति प्रभा करे प्रत्यक्ष प्रमाण निरूपण नाम प्रथम इस प्रकार श्रीमान निश्चल दास नाम के साधु उनके द्वारा विरचित वृत्ति प्रभाकर नाम के ग्रंथ में पहला प्रकरण जो प्रत्यक्ष प्रमाण उसका निरूपण यहाँ पर हुआ दूसरा प्रकरण है अनुमान प्रमाण अनु, अनु, अनुमान है कि नहीं अनुमान प्रकरण उसका विचार कल से करेंगे ठीक है Om Purva Mandar <laughs>